इवनिंग स्टूडेंट्स, 10th स्टैंडर्ड लेक्चर वी आर स्टार्टिंग. इन लास्ट लेक्चर वी हैव सीन एक्सरसाइज 5.3 अप टू क्वेश्चन नंबर 5. एंड बेसिकली दिस एक्सरसाइज इज बेस्ड ऑन द स्लोप. हाउ टू फाइंड द स्लोप ऑफ द लाइन दैट वी हैव सीन इन द लास्ट लेक्चर. नाउ बेस्ड ऑन द स्लोप फार्मूला वी आर कंटिन्यूइंग विद आवर लेक्चर एक्सरसाइज 5.3 क्वेश्चन नंबर 6. फाइंड के If R 1 comma minus 1, S minus 2 comma K, and slope of the line RS is minus 2. Slope of the line RS is given as minus 2. R and S coordinates are also given. We have to find out K, which is here. So, first of all, we have slope of the line RS. Formula will be what? Y2 minus Y1, X2 minus X1. Slope of the line RS is given minus 2. This is our x1 y1 and this is our x2 y2. y2 minus y1, that is k minus minus 1. x2 minus x1, that is minus 2 minus 1. So minus 2 minus minus will be plus 1. Minus 2 minus 1 will be minus 3. This minus 2 into minus 3 is equal to k plus 1. Minus minus will be plus, so this will be 6 is equal to k plus 1. Plus 1 yahan pe aa jayega minus 1, so k is equal to 5. Hai easy, isn't it? Kya find karne wala tha? K ye aa gaya. K hai aasan. Next question, yahi type ka question hai agla bhi. Question number 7. Find K if Question number 7. Find K if B K comma minus 5, C 1 comma 2 and slope of line is 7. Getting it? Slope of line is 7. So slope of line is equal to y2 minus y1, x2 minus x1. Slope of line is given as 7. This is our x1 y1, this is our x2 y2. So y2 minus y1, that is 1 minus k, x2 minus x, sorry, y2 minus y1, that is 2 minus minus 5 upon x2 minus x1, that's 1 minus k. Getting it? So 7 is equal to minus minus 5 will be plus 5 upon 1 minus k. 1 minus k ko idhar leke aao, 7 ko niche dal do. 1 minus k is 7 upon 7. Ye aur ye cut hua, 1 bacha. 1 minus k equals to 1. माइनस के इधर जाओ लेके जाओ और प्लस वन इधर लेके आओ. 1 माइनस 1 इज इक्वल टू के, के इक्वल्स टू 0. है जी, क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8. 5.3 का ये लास्ट क्वेश्चन है. अपन ने क्वेश्चन नंबर 8 find k if PQ is parallel to RS. Now this is important statement. And P equals to 2 comma 4, Q equals to 3 comma 6, R equals to 3 comma 1, and S equals to 5 comma K. Now remember this. What do you mean by PQ parallel to RS? Now these two lines are parallel to each other. This line and this line is parallel to each other. So angle with x axis will be same. Iska angle aur iska angle, dono ka angle same hi rahega na. Dono x seedhe seedhe khade hai. To dono ka slope bhi equal hua, tan theta. Samajh mein aaya? To iska slope aur iska slope same rahega kyunki ye dono parallel hai. Parallel hai matlab slope same. Yaad rakhna. PQ parallel to RS, this is given, that is
that is slope of line PQ should be equal to slope of line RS. Getting it? पहला ले तो स्लोप इक्वल, क्योंकि इंक्लिनेशन सेम रहेगा. फॉर्मूला तो दोनों का y2 टू माइनस वाई वन, एक्स टू माइनस एक्स वन, अगेन y2 टू माइनस वाई वन, एक्स टू माइनस एक्स वन. वैल्यूज पुट कर दो. PQ पहले, PQ PQ के लिए ये एक्स वन वाई वन और ये एक्स टू वाई टू. वाई टू माइनस वाई वन दैट इज सिक्स माइनस फोर अपॉन एक्स टू माइनस एक्स वन थ्री माइनस टू इज इक्वल टू आर एस के लिए. आर एस के लिए ये अपना एक्स वन वाई वन, ये अपना एक्स टू वाई टू. वाई टू माइनस वाई वन, वाई टू माइनस वाई वन दैट इज के माइनस वन इज इक्वल टू एक्स टू माइनस एक्स वन दैट इज फाइव माइनस थ्री. फाइव माइनस थ्री, गेटिंग इट? चलो वैल्यू डाल देते, सिक्स माइनस फोर आ जाएगा टू, थ्री माइनस टू आ जाएगा वन, के माइनस वन, फाइव माइनस थ्री आ जाएगा टू. क्रॉस मल्टीप्लाई टू टू जा फोर इज इक्वल टू के माइनस वन, माइनस वन उधर जाएगा प्लस वन, तो दिस विल बी फोर प्लस वन, सो के इक्वल्स टू फाइव. दिस विल बी द आंसर. ये आसान, खाली इंपॉर्टेंट पार्ट ये वाला पार्ट है, दोनों का स्लोप इक्वल ही अपने को पता चलना चाहिए. तीनों एक्सरसाइज खत्म हुआ. एक्सरसाइज 5.1 जो डिस्टेंस फार्मूला के ऊपर बेस्ड है, एक्सरसाइज 5.2 इसके अंदर अपन ने सेक्शन फार्मूला देखा, मिड पॉइंट फार्मूला देखा और सेंट्रॉइड फार्मूला देखा. 5.3 टोटली बेस्ड ऑन स्लोप. स्लोप में दो फार्मूला है, जब एंगल दिया होगा तो टेन थीटा यूज करना है, और जब दो पॉइंट्स दिए रहेंगे तब वाई टू माइनस वाई वन अपॉन एक्स टू माइनस एक्स वन से सॉल्व करना है. इसके अंदर आठ क्वेश्चन थे, आठ के आठ क्वेश्चन सॉल्व हो गए. Now we will solve problem set. Problem set 5. इसके पहले तीन क्वेश्चन ऑलरेडी आपको मैंने बोला है सिमिलर मेथड के सम से वो खत्म करोगे आप. क्वेश्चन नंबर 4 से चालू करता हूं मैं. फाइंड द रेशियो in which the line segment joining the points A 3, 8 माइनस नाइन कॉमा थ्री इज डिवाइडेड बाय वाई एक्सिस. ध्यान से समझना, किससे डिवाइड हुआ ये? वाई एक्सिस से. और क्या फाइंड करना है? रेशियो. तो पहले तो रेशियो फाइंड करने के लिए मैंने आपको बोला है कि जब ये रेशियो फाइंड करना होगा तो हमेशा अपन लेते हैं के इज टू वन. इसके पहले भी अपन ने ये सम सॉल्व किया हुआ ये टाइप का. लेट वाई एक्सिस divides segment AB in the ratio K is to 1. Let P, y axis पे है मतलब x coordinate 0 है, 0 comma A be the point on the y एक्सिस. ठीक है, अभी मुझे बताओ x1, y1, x2, y2 कौन सा पॉइंट है. अगर आपको एक ड्रॉ भी करना है डायग्राम तो ये y एक्सिस हो गया. सी दिस इज द y एक्सिस, दिस इज लाइन ए बी, ये हो गया ए, ये हो गया बी, ये हो गया y एक्सिस. इसके ऊपर मैंने पॉइंट कंसिडर किया है P जिसका पॉइंट है 0, कॉमा ए, इसका पॉइंट है 3, कॉमा 8 और इसका पॉइंट है माइनस 9, कॉमा 3. मैंने कोऑर्डिनेट सिस्टम से नहीं बनाया, मैंने जस्ट आपको समझाने के लिए बनाया. ठीक है, ये ए बी और ये इसको पॉइंट, अपने को ये केस टू और ये दोनों का रेशियो निकालना है कि पी किस में डिवाइड करता है. तो अकॉर्डिंग टू आवर कंसेप्ट दिस इज एक्स वन वाई वन, दिस इज एक्स वाई एंड दिस इज एक्स टू वाई टू. ठीक है, बाय सेक्शन फार्मूला
बाय सेक्शन फॉर्मूला क्या आएगा, x इज इक्वल टू एम एक्स टू प्लस एन एक्स वन अपॉन एम प्लस एन। चलो पहले अपन डिफाइन कर लेते हैं यहाँ पे, यार x1 क्या है, x1 इज 3, y1 इज 8, देखो x1 y1, x2 माइनस 9, y2 3, x और y भी अपने को मालूम है, x कितना है 0 और y है a, m और n भी मालूम है, m का वैल्यू k, n का वैल्यू 1, k is to 1, वैल्यू डाल दो, x का वैल्यू कितना है, x का वैल्यू, x देखो x का वैल्यू है 0, m का वैल्यू है k, इंटू x2, x2 का वैल्यू है माइनस 9, प्लस n का वैल्यू है 1, इंटू x1 का वैल्यू है 3, डिवाइडेड बाय k प्लस 1, अभी ये इधर मल्टीप्लाई होगा इसके साथ, k प्लस 1 इंटू 0 विल बी 0, k प्लस 1 इंटू 0 विल बी 0, k इंटू माइनस 9, माइनस 9k प्लस 3, माइनस 9 के इधर आ गया प्लस 9k इज इक्वल टू 3, डिवाइड कर दो, k इज इक्वल टू 3 बाय 9 विच इज इक्वल टू 1/3, k ही पूछा था तो आंसर लिखना बाकी, अभी इसमें आंसर लिखेंगे, y एक्सिस डिवाइड्स सेगमेंट ए बी इन द रेशियो 1:3, दिस विल बी द आंसर। ओके नाउ विल सॉल्व क्वेश्चन नंबर 5, थोड़ा सा चेंज है बाकी ऑलमोस्ट सिमिलर टाइप है। क्वेश्चन नंबर 5, फाइंड द पॉइंट ऑन एक्स एक्सिस, फाइंड द पॉइंट ऑन एक्स एक्सिस, क्वेश्चन नंबर 5, फाइंड द पॉइंट ऑन एक्स एक्सिस व्हिच इज इक्वी डिस्टेंट फ्रॉम पी 2, -5 एंड क्यू -2, -9। ठीक है चलो, कौन से पॉइंट पे है, कौन से एक्सिस पे है, एक्स एक्सिस पे है, ये भी निकाल देता हूँ, हो गया लिख के सबका। चलो समझना ध्यान से, कौन सा एक्सिस पे है, एक्स एक्सिस पे, और इक्वी डिस्टेंस का मतलब सेम डिस्टेंस, इक्वी डिस्टेंस का मतलब होता है सेम डिस्टेंस पे, एक्स एक्सिस पे पॉइंट है मतलब उसको वाई कोऑर्डिनेट 0 हो गया, लेट पी और क्यू दे के रखा है, अपन नाम लेते हैं ए, यहाँ पे लेते हैं कैपिटल एक्स कॉमा सॉरी स्मॉल एक्स कॉमा 0, बी दी पॉइंट ऑन एक्स एक्सिस which is equidistant from the points P and Q। समझा, इसको मैंने x और 0 ले लिया, क्यों 0 लिया, क्योंकि x एक्सिस पे तो y कोऑर्डिनेट क्या आएगा 0। नाउ एज पर द गिवन कंडीशन इक्विडिस्टेंस मतलब दोनों का डिस्टेंस ए का पी से और ए का क्यू से डिस्टेंस सेम है, तो पी ए डिस्टेंस पी ए या ए पी भी लिखो इज इक्वल टू डिस्टेंस ए क्यू। ठीक है तो डिस्टेंस फॉर्मूला लगा देते पहले अपन दोनों जगह पे, डिस्टेंस फॉर्मूला आएगा अंडर रूट ऑफ वाई टू एक्स टू लिखो चलेगा, एक्स टू माइनस एक्स वन का स्क्वायर वाई टू माइनस वाई वन का स्क्वायर इज इक्वल टू सेम फॉर्मूला इधर भी, एक्स टू माइनस एक्स वन का स्क्वायर वाई टू माइनस वाई वन का स्क्वायर, दोनों का जो रूट है दोनों का रूट उड़ाने का है, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स, तो क्या आएगा, स्क्वायरिंग बोथ साइड करने से सिर्फ स्क्वायर रूट चला जाएगा, दोनों का स्क्वायर रूट उड़ जाएगा, बाकी के नंबर्स अपन पुट कर दें। नाउ दिस इज आर एक्स वन वाई वन, दिस इज आर एक्स टू वाई टू। ठीक है पहले कौन सा लेते हैं उसके ऊपर डिपेंड करता है, ए और पी लेते हैं, तो ए और पी
बना रहे, तो ए में ये आएगा एक्स वन वाई वन और ये आएगा एक्स टू वाई टू, क्योंकि ए और बी है, एक्स वन वाई वन एक्स टू वाई टू डाल दो। टू माइनस एक्स का स्क्वायर प्लस वाई टू माइनस वाई वन दैट इज माइनस फाइव माइनस जीरो का स्क्वायर इज इक्वल टू, अभी कौन सा ले रहे अपन, ए क्यू, ए क्यू तो ये क्यू पॉइंट आ जाएगा अपना एक्स टू वाई टू, चलो आएगा एक्स टू माइनस एक्स वन दैट इज माइनस टू माइनस एक्स का स्क्वायर प्लस वाई टू माइनस वाई वन दैट इज नाइन माइनस जीरो का स्क्वायर। ए माइनस बी होल स्क्वायर का फॉर्मूला का, तो ए माइनस बी होल स्क्वायर दिल टू बी ए स्क्वायर माइनस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर, फिर से बोलता हूँ और फिर से लिखता भी हूँ, ए माइनस बी ए स्क्वायर मतलब टू का स्क्वायर आएगा फोर माइनस टू ए बी टू टू जा फोर इंटू एक्स प्लस एक्स स्क्वायर माइनस वाई का स्क्वायर लिखा 25। डाउट, टू का स्क्वायर फोर, टू इंटू टू इंटू एक्स आएगा फोर एक्स और एक्स का स्क्वायर माइनस वाई का स्क्वायर 25 माइनस टू का स्क्वायर फोर बराबर ना, माइनस माइनस टू इंटू देखो क्या आएगा टू इंटू माइनस टू इंटू एक्स तो क्या आएगा प्लस फोर एक्स हो जाएगा, दिस विल बी प्लस फोर एक्स प्लस एक्स स्क्वायर प्लस दिस विल बी 81। कोई कन्फ्यूजन नहीं जा, अभी देखो ये कौन सा साइन है इक्वल टू का, तो ये दोनों नंबर सेम है, इक्वल टू के साइन में दोनों नंबर सेम है तो उसको कट कर दो। अच्छा कट नहीं करना है, फोर उधर जाएगा तो माइनस फोर, फोर माइनस फोर हो गया जीरो, ये प्लस एक्स स्क्वायर ये माइनस एक्स स्क्वायर कट हो गया बराबर, ये प्लस फोर एक्स इधर आएगा ऑलरेडी माइनस फोर एक्स है, ये आएगा माइनस फोर एक्स, ये 81 है ये आएगा माइनस 25 माइनस 8x, ये कितना बचा 11 में से बच गया 6, 7 में से 2 गया 5, x इज इक्वल टू 56 अपॉन माइनस 8 7 जा माइनस 7 देयरफॉर x इक्वल्स टू माइनस 7। ध्यान से समझना, ये थोड़ा माइनस 2 को हम लोग a लेते हैं तो a स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर माइनस टू ए बी तो माइनस टू इंटू माइनस टू प्लस फोर इंटू एक्स और ये प्लस एक्स स्क्वायर, सेम नंबर है इज इक्वल टू में सेम नंबर विद सेम साइन कट होगा, सेम नंबर विद सेम साइन, ये भी प्लस है ये भी प्लस है तो कट हुआ, ये भी प्लस है और ये भी प्लस है तो कट हुआ, ये माइनस और ये प्लस है इसके लिए कट नहीं हुआ, कितना आया एक्स का वैल्यू माइनस 7। फिर आंसर लिखेंगे तो पॉइंट ऑन द एक्स एक्सिस इज माइनस 7,0। ठीक है, नेक्स्ट लेक्चर में हम आगे से कंटिन्यू करेंगे और कुछ सम्स में होमवर्क दिया है, इसमें पहले तीन क्वेश्चन प्रॉब्लम सेट के तो होमवर्क है ही, फर्स्ट क्वेश्चन पूरा, सेकंड क्वेश्चन पूरा, थर्ड क्वेश्चन पूरा, सिक्स्थ क्वेश्चन भी आपको होमवर्क लेना है और सेवेंथ क्वेश्चन भी आपको होमवर्क लेना है। फिर से बोलता हूँ 1 2 3 6 और 7 हम लोग क्वेश्चन नंबर 8 से चालू करेंगे। ठीक है, विल स्टार्ट फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 8 इन नेक्स्ट लेक्चर, टिल देन टेक केयर, बाय, सी यू सून।